चलो आज बनाते हैं गोभी का पराठा। अभी गोभी बहुत ज़्यादा सस्ता है तो आप इसको घर पे ज़रूर एक बार ट्राई कर सकते हो। सबसे पहले मैंने आटा को तैयार कर लिया, नॉर्मल आटा जैसा होता है मैंने वैसा ही तैयार कर लिया। सॉल्ट, ऑयल एंड पानी देके उसको मैंने रेस्ट करने रख दिया। मैंने गोभी को कद्दूकस कर लिया था। कढ़ाई पे मैंने ऑयल देके अदरक, मिर्ची, जीरा सबको दे के कद्दूकस किया हुआ गोभी, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, सॉल्ट देके अच्छे से इसको मिला के ढक के पका लिया। अब मैं जो मैदा का डो रेडी करके रखा था उसमें मैंने फिलिंग को देके अच्छे से उसको बेल के मैंने घी या ऑयल में, आप जिसमें मर्ज़ी उसमें फ्राई कर सकते हो। पराठा को हम फ्राई कर लेंगे। देखो हमारा गोभी पराठा रेडी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक एंड सब्सक्राइब करना। चलो बाय।